इस कड़कड़ाती ठंड में अगर अपने आप को ठंड से बचाए रखना है तो रोज डेली सोने से पहले सिर्फ ये 1 गिलास दूध पी लो, बहुत फायदा देगा। तो इसके लिए पहले घी के अंदर बेसन को धीमी आंच पे भून लेना है। फिर इसमें दूध डालना है, साथ में थोड़ा सा केसर डाल के इसे 3 से 4 मिनट के लिए उबाल लेना है। साथ में ही इसके काली मिर्च का पाउडर, इलायची पाउडर, सौंठ का पाउडर और हल्दी पाउडर डाल के 1 से 2 मिनट के लिए और पकाना है। लास्ट में इसके अंदर अपने मनपसंद कोई भी ड्राई फ्रूट्स ऐड करने हैं और साथ में टेस्ट के हिसाब से मीठा, और बस इसे 1 मिनट के लिए और पका लेंगे और बस तैयार है ये सुपर हेल्दी बेसन का शीरा। पसंद आया हो तो लाइक शेयर करना बिल्कुल मत भूलना।